जाना चाहेंगे फिटनेस को लेके, आप बहुत फिट रही हैं शुरू से नो, और जिस और जो गुरु भी आपकी रहेंगे, मैं गुरु ही कहूँगा, आई डोंट नो, प्लीज मेक मी करेक्ट, आई एम रॉन्ग समवेयर, सुष्मिता सेन, वो भी बहुत फिटेस्ट मानी जाती हैं। यस यस, तो फिटनेस के बारे में आपका क्या क्या राय है और आप क्या रिजीम फॉलो करती हैं फिट रहने के लिए? जी, सबसे पहले तो मैं बहुत ही ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ टाइम्स ऑफ इंडिया के फॉर द ग्लोबल स्पोर्ट्स बिजनेस शो 2017। जैसा कि मैं और आप हम सभी जानते हैं कि हमारे देश का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स एग्जीबिशन है, तो जहाँ पे स्पोर्ट्स की बात आती है, आई एम ऑलवेज इन्वाइटेड टू लॉट ऑफ अदर इवेंट्स, बट आई लव स्पोर्ट्स, और मैं यहाँ पे आकर के बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, बिकॉज आई पर्सनली फील दैट मैं यहाँ पे एज एन एक्टर नहीं बट एज अ स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी आई हूँ। आई स्टिल रिमेंबर जब आई वन द गोल्ड एट नेशनल बास्केटबॉल चैम्पियनशिप, सिंस देन, और काफ़ी कम लोग जानते हैं कि मैंने स्टेट लेवल ट्रिपल जंप, लॉन्ग जंप, हाई जंप एंड अदर स्पोर्ट्स, यानी कि वॉलीबॉल, खो खो, कबड्डी, आई एम लाइक अ स्टेट लेवल इन ऑल द स्पोर्ट्स, ऑल द गेम्स, सो काफ़ी कम लोग जानते हैं। तो ये मेरा एक तरीके से एक प्यार ही है स्पोर्ट्स को लेकर के, जो मुझे यहाँ पे लेकर के आया है, और साथ ही साथ मैं दिल से ये मैं मानती हूँ कि जो फिज़िकल फिटनेस है, फिज़िकल फिटनेस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट की फैक्टर्स फॉर फिजिकल फिटनेस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट की फैक्टर्स फॉर अ हेल्थी माइंड एंड हेल्थी बॉडी, एंड इट इज़ ऑल्सो द बेसिस ऑफ डायनामिक एंड द क्रिएटिव intellectual activities, and fitness is not a destination, it's a way of life. So this is something which we have to really really care about, and this is something which we have to think about. If agar aap apni body ka khyal rakhte hain to wo aapka bestest friend ban, but aapki body aapki bestest friend ban sakti hai, but agar aap khyal nahi rakhte hain to wo worst enemy bhi banne mein time nahi lagta hai. So fitness, health and nutrition, mental health is something which is extremely important to me, and that is what I'm here for today. Okay, who do you think is the fittest female actress in the industry? fittest female actress, I think Deepika Padukone. And male? Male, I feel in Bollywood or Hollywood, you know. Bollywood. I think lot of them are Akshay Kumar. Okay. I'm like Akshay Kumar. I wake up early. I do my gym. Everything on time. And so yeah, I really like the way how he has maintained it, like, you know, since so many years. That's what really matters. Okay, वो काफ़ी चर्चाओं में हैं आप, हर, यू नो, ट्विटर आपका हैक हो गया था, फिर आपने उस पर भी कमेंट किया, उस बात को भी लोगों ने बहुत, यू नो, उस बात पर बहुत चर्चा हुई, उस बारे में कुछ कहना चाहेंगे? Yeah, the Twitter has been hacked, but now we got to know who has done it. So yeah, I mean, it's okay, it happens. Okay, Hit Story 4 ke poster ko bhi bahut pasand kara ja raha hai, especially yours, you know. Yeah. It's liked by everyone. Kya kehna chahenge, and how excited you are, aur kis tarah ka schedule rahe, you went to London, you have done the shoot of the film. Yeah, we have thankfully by the God's grace we have finished the first schedule, like we have almost finished the film in London. My character is a very strong character. This is the first time in my life where I'm doing a revenge drama. It's a female centric film. तो इतनी जल्दी अपने करियर में ऐसी फीमेल सेंट्रिक फिल्म मिलना और उसको बखूबी निभाना एक बहुत बड़ा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है. सो आई एम श्योर, लाइक आई होप पीपल लाइक इट, एंड पीपल, इट्स अ फर्स्ट फीमेल सेंट्रिक फिल्म ऑफ माई लाइफ, हेट स्टोरी 4. इट्स अ ताशा स्टोरी, ताशा इज़ द हीरो ऑफ द फिल्म, एंड आई एम मोर देन एक्साइटेड टू for the release of Hate Story 4. Hate Story 4 is releasing 2nd of March 2018, Holi. Okay, poster ko leke ab tak ka sabse best compliment kya mila? Poster ko leke sabse best compliment, I think, yeah, I mean, related to fitness, like the body and all, yeah, everybody's liked the healthy body, and they are loving the body and fitness. They everybody was admiring the fitness and the. Okay, the last one, Padmati, you know, मैं अगर बात करूँ संजय लीला भंसाली की फिल्म को लेकर, उसको लेकर बहुत विवाद हो रहा है. Yes. पद्मावती को लेकर, और हाँ, वो भी वुमन सेंट्रिक फिल्म है, कहीं एक महिला की, you know, अलग कहानी बताती है, उसकी आन बान शान की कहानी बताती है, और जिस तरह की खिलाफत हो रही है, you know, the people are going against the film, कि कोई भी उठ के पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी संस्था उठ के बोलती है कि आप ये फिल्म मत दिखाइए. डू यू थिंक फिल्म मेकर्स आर ऑलवेज अ सॉफ्ट टारगेटेड पीपल?
सी मैं ये कहूँगी कि मैं बहुत ही अच्छे से जानती हूँ, जो कहानी है एक महारानी पद्मिनी की कहानी है, पद्मावती। और जितना मैं जानती हूँ, संजय लीला भंसाली मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट डायरेक्टर हैं, और जिस खूबसूरती के साथ वो अपनी एक्ट्रेसेस को पेश करते हैं और जिस तरीके से उनका जो पूरा कैरेक्टराइजेशन होता है या फिर पूरी कहानी होती है, काफ़ी बहुत ही अच्छी लगती है और दिल को छूती है। वो ऐसे भी कभी भी कुछ नहीं करते हैं जो कुछ अलग हो या फिर लोगों को पसंद ना आए। सो आई थिंक पीपल शुड लाइक काइंड ऑफ वेट टिल रिलीज़। एंड मुझे ट्रेलर बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है, दीपिका बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं, रणवीर इज़ लुकिंग अमेजिंग, शाहिद एज वेल। सो आई फील दैट द फिल्म इज़ गोना बी सुपर्ब एंड इट इज़ रियली अमेजिंग द वे इट हैज़ कम आउट। But all these things which are happening, I'm not liking it the way they are happening. Okay, the last one. There's one marathon happening in Bhubaneswar, you know, where disabled children, disabled people are taking a part in marathon. What do you have to say? What message do you want to give them? I think it's really great. When something like this is happening, it's kind of inspiration, not only for everybody all around the world, that when they can do it, even we can do it. So I think it's an inspiration for all of us. What do you think, instead of calling them disabled, we should call them special people?